हेलो दोस्तों, क्या आप लोगों की कार में भी जब भी आप लोग हाईवे पे 50-60 की स्पीड में जाते हो और गूं करके जैसा आवाज़ आता है, कोई भी ये बैरिंग जैसा नॉइज़, मतलब ऐसा लगता है कि कुछ तो आवाज़ आ रहा है, कोई तो बैरिंग है, तो उसको क्या चीज़ का आवाज़ दे सकता है वो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। हमारे पास मारुति का वैगन आर कार है, इसमें भी सेम प्रॉब्लम है। और जैसा कि आप लोगों ने स्टार्ट के वीडियो में देखा, जैसे हम लोग इसका टायर घुमा रहे तो इसमें से अजीब सा आवाज़ आ रहा था। तो जब भी आप लोग गाड़ी चलाते हो और 50-60 की स्पीड में जाते हो और जैसे जैसे स्पीड बढ़ता है उसका आवाज़ बढ़ते जाता है, तो समझ लेना कि आपकी कार का टायर का जो व्हील बेयरिंग रहता है वो ख़राब हो चुका है। ये गाड़ी में भी सेम प्रॉब्लम है, टायर का जो व्हील बेयरिंग है वो ख़राब हो चुका है। हम लोग इसका रिप्लेस करेंगे और हमारी गाड़ी का प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा।